Hey guys, welcome back to my vlog. Here's your mother Matula, and today is our video. We are showing you we tell you हमने आपको पहले भी बताया था कि हमारी जो प्रीवियस वीडियो में हमने आपको कार शो की थी, दो शेवरलेट की और पोर्शे की। आज हम दोनों के आपको स्टंट करके दिखाने वाले हैं। उनमें कंपटीशन होगा 3 राउंड्स का और हर राउंड में 2 गाड़ियां और होंगी। जैसे कि हमने पहले भी आपको रेस बताई थी, तो आज हम दोनों में कंपटीशन होगा, उनकी रेस भी लगेगी। सो गाइस, लेट्स स्टार्ट। फर्स्ट राउंड। और गाइस आपने देखा शेवरलेट ने किस तरह आराम से पार कर लिया है। ये पोर्शे ने भी कर लिया है, लेकिन वो पार करते हुए उलट गई है। सो पहला पॉइंट जो है वो होगा शेवरलेट का। अब हम 2 गाड़ियाँ इजाफी कर देते हैं। अब है सेकंड राउंड। शेवरलेट ने पार तो किया है, लेकिन उलट गई है। लेकिन ठीक है। अब पोर्शे की बारी। मती भाई, अब पोर्शे की बारी। पोर्शे ने पार कर लिया। 1 पॉइंट पोर्शे का और 1 शेवरलेट का। अब हम करेंगे थर्ड राउंड। इसमें होंगी हमारी 2 गाड़ियां और। बाय द वे गाइस, मैं हूँ मारिस, आपका ओल्ड फ्रेंड। शुरू करें शेवरलेट का। शेवरलेट ने 2 गाड़ियों को बंक कर दिया है। उसका एक ही पॉइंट। 1 मिनट बती भाई, ठीक कर लें गाड़ियाँ। अब पोर्शे की बारी। पोर्शे ने भी एक गाड़ी को हिट कर दिया है। तो ज्यादा पॉइंट आप देख सकते अब इक्वल हैं दोनों के पॉइंट। दोनों के पॉइंट इक्वल हैं। लेकिन इस राउंड में पोर्शे के पॉइंट ज़्यादा बने हैं, लेकिन पिछले राउंड्स को देखते हुए दोनों कार्स इक्वल जा रही हैं। लेकिन मती भाई, हम फाइनल राउंड करेंगे। हम फाइनल राउंड कर देते हैं सिर्फ आपके लिए। वैसे जीतती पोर्शे है, क्योंकि शेवरलेट ने 2 गाड़ियों को बम्प किया था। ओ, उसने अब 4 गाड़ियों को बम्प किया है। और जीतने वाली गाड़ी का नाम है पोर्शे। गाइस, अब हम आपको रेस करके दिखाएंगे। चलें मती भाई, बाहर चलते हैं। गाइस, अब ये मती भाई आपको करके दिखाएंगे रेस। बहुत गाइस, दोनों गाड़ियां विनर हैं। गाइस, ये थी हमारी आज की वीडियो। हम अब अगली वीडियो में आपको देखेंगे। गाइस, ये थी अब हमारी आज की वीडियो। तो गाइस, आपको कैसी लगी है वीडियो? प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट ज़रूर कीजिएगा अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो। और सब्सक्राइब भी करना ना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और प्लीज़ बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा, ताकि हमारी नई से नई वीडियोस आपको जल्द से जल्द पहुँचे। सो गाइस, थैंक यू एंड अल्लाह हाफिज़।